दोस्तों ये जो सिरप आप मेरे हाथ में देख रहे हो ना, इस पर ऐसे ही नहीं लिखा जाता है इंडियाज़ नंबर 1 एक्सक्लूसिव एंटीवायरल कफ रेमेडी। इसकी रिजल्ट है, इसमें वो बात है, इसलिए इस पर लिखा गया है। दोस्तों मैं आपको सच बता रहा हूँ, मैंने इसका सेवन किया है, मात्र 4 खुराक मैंने पिए। इतना कफ की मुझे प्रॉब्लम थी, इतनी भयंकर कफ मुझे हो रही थी, और मैंने जब इसका सेवन किया 4 खुराक में मुझे इतना रिलीफ मिला है कि मैं आपके सामने वीडियो बना पा रहा हूँ। और दोस्तों अगर आपको भी कोई ऐसी प्रॉब्लम है, चाहे आपको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, लैरिंजाइटिस की प्रॉब्लम है, फेरेंजाइटिस की प्रॉब्लम है, आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, जो लोग बीड़ी बहुत ज़्यादा पीते हैं उनको अगर बलगम की प्रॉब्लम है, अगर आपको एलर्जिक कफ की प्रॉब्लम है, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। भरोसा आपको ना हो तो इसको आजमा कर आप देख लो, 4 खुराक में आपको रिजल्ट मिलने वाला है।